के पीछे मोरडी बोलती है और चारों तरफ हरियाली हो जाती है, उस टाइम पे बोलती है कोयल। तो कोयल किस प्रकार से बोलती है? और उसके बाद में भगवान के मंदिर में सेवा हो जाती है 4 भुजा की, तो शंख की आवाज़ आती है। तो शंख किस प्रकार से बोलते हैं? और इस आवाज़ में कुत्ता सुन जाते हैं, तो कुत्ता भी भगवान का नाम ले लेते हैं। तो कुत्ता किस प्रकार से बोलते हैं? उस कुत्ते की आवाज़ नहीं सुन दूसरा कुत्ता दौड़ के आते हैं, तो वो कैसे आते हैं? उस बड़े कुत्ते की आवाज़ सुनकर छोटा पिल्ला आता है, तो छोटा पिल्ला कैसे बोलते हैं? आपस में दोनों को झगड़ा हो जाता है, बड़े के और छोटे के, तो वो कैसे होता है? और बकरी की आवाज़, बकरी कैसे बोलती है? और अपने राजस्थान में बोलते हैं डेक्कन, और मारवाड़ में बोलते हैं कमेडी, तो वो किस प्रकार से बोलती है? और एक पानी के अंदर रहती है वो जलकुकड़ी, तो वो किस प्रकार से बोलती है? और गद्दे की आवाज़, गद्दा किस प्रकार से बोलता है?